1 2 3 चलो स्टार्ट करो। बांध लो बेटा, जिसका नहीं बांध पा रहा ना उसका जाके हेल्प कर लो। तो जाओ। तो मैं अपने मोबाइल से एक स्टोरी बोलूंगा जिससे आपको बिना देखे टाइप करना है। सबके आंखों पे पट्टी बन चुकी है और कोई किसी को कुछ दिख नहीं रहा है ना, क्लियर। और ये प्रैक्टिस हम लोग इसलिए करते हैं ताकि हमारा परफॉर्मेंस और भी बेटर हो सके और हम बिना कीबोर्ड पे देखे अपनी स्पीड को और भी बूस्ट कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से आपकी अभी तक का प्रैक्टिस हुआ है। अगर आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हुई होगी तो आपका परफॉर्मेंस बहुत बेटर होगा और आपसे गलतियां नहीं होगी। लेकिन अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं हुई होगी तो आपकी गलतियां ज्यादा होंगी। सबसे पहला काम करो कि आप अपनी उंगलियों को सही से सेट कर लो। सबसे पहले लिखेंगे ABCD। हाँ चलो, हाँ लिखना ABCD। इतना लिखने के बाद इंटर कर देना। ABCD लिख करके इंटर कर दो। सब लोग इंटर कर दो ताकि मैं चेक कर पाऊँ कि आप लोग को आ रहा है बहुत अच्छे से। चलो अभी नहीं लिखा तुम्हारा, 2 मिनट रुक जाओ, अब लिखना चालू करो। सही है, ये टेस्टिंग का। कोई नहीं बोलेगा बेटा, शांत रहो। अब मैं स्टोरी स्टार्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है। लिखा है स्टोरी, लिखा है इंटर करने के बाद। A long time ago, वो खोलो सब साथ में। 1 2 3 चलो खोलो। चलो ठीक है, आपने जो भी लिखा है इसमें आंख बंद करके वो एक बार पढ़ो। तो आपने क्या लिखा हुआ है? Long time ago, there was a village named Andhapur, where all people living were blind. They would recognize things by the touching them and would do all their works like rich ones. Incident happened. An elephant come into the village from somewhere. ग्रेट। अमन चलो आ जाओ, तुम पढ़ करके सुनाओ और कैमरा थोड़ा पास में करना ताकि आवाज सुनाई दे। तेज से पढ़ो। A long time ago, there was a नो नो नो, देयर वाज नहीं लिखा, वहाँ पे गलत लिखा तुमने। चलो गया। चलो आ जाओ इधर, आ जाओ इधर आ जाओ। फिर से पढ़ा। नहीं तुमने गलत लिखा, आज फिर से पढ़ो। चलो जी इसका बोलो। पता है ना सर, क्या मतलब तुम्हारा? है। इसने क्या लिखा पहले देख तो लो। एवरीथिंग रॉन्ग। संदीप का देखो, आ जाओ। संदीप बेटा पढ़ के सुनाओ तो क्या लिखा तुमने? सर लिखे बल्कि ये गलत है, तो ये पढ़ेंगे तब। लॉन्ग, इसने ऑलरेडी गलत लिखा है तो फिर कैसे पढ़ेगा ये? कहाँ लॉन्ग लिखा है? टाइम नहीं लिखे हो तुम, टाइम लिखे हो तुम, तो गलत लिखे हो। आखिर दिखाई नहीं दे रहा, क्या करें। चलो कोई बात नहीं, तुम पढ़ो। A long time ago, there was a village named Andhapur where all people living were blind. They would recognize things by touching them and would do all their work like this. Once an amazing incident happened. An elephant came into the village from somewhere. वेरी गुड। आयुष ने भी बहुत अच्छा लिखा है। ग्रेट, तुम्हारा बोलो। दिखाई हो A long time ago, there was a village named Andhapur where all people living were blind. They would recognize things by touching them Hey, don't talk. and would do all their work like this. Once amazing incident happened. An elephant came into the village from somewhere. वेरी गुड। इन्होंने भी बहुत अच्छा लिखा है। एक पैराग्राफ था, क्या है जी? A long time ago, देर में ई नहीं लगाया। देखते कि इनका क्या हाल है। चलो आ जाओ। गलत है पूरा? कैसे? चलो तुम्हारा जी। A long time ago there was a village गलत हो गया। चलो विलेज गलत हो गया है। बड़ा कैसे कर दी, कैप्स लॉक का यूज कर ली क्या बीच में? इधर दिखाओ, इधर इनका फेस दिखाओ। चलो ठीक है, बोलो। Actually, a long time ago there was a village named Andhapur where all लोग का सही है, सब लोग living गलत हो गया। पूरा गलत लिखे। तुम्हारा भी गलत है। तुम्हारा जी? समथिंग में सही है। चलो देखते हैं कितना समथिंग में सही है, बोलो। A long time ago there was a village named and where all people living were like this. गया। पूरा गलत है सर, क्या? ये लोग का देखो पूरा ऑलरेडी एक भी अक्षर इन्होंने सही नहीं लिखा। है, इधर है मतलब आगे। अरे कुछ भी लिख दिए हो तुम।
आधा गलत हो गया, पूरा गलत ही है। ध्यान रखना बेटा, जीतने का मजा तभी आता है, जीतने का मजा तभी आता है जब लोग आपकी हार का इंतजार करते हैं।